अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है उमैर और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिकल माइंड। तो आज मैं आपके पास हाजिर हुआ हूँ पेडिस्टल फ़ैन के कुछ मसले के ऊपर। तो बाज़ औक़ात होता यह है कि पंखा चलता तो है लेकिन वो एक अजीब किस्म की आवाज़ करता है। अब पता भी नहीं चल रहा होता कि आवाज़ है किस चीज़ की। बेरिंग भी ठीक होते हैं ऐसे घुमाने से, जिस तरह अभी मैं घुमा रहा हूँ, देखिए बिल्कुल नरम चल रहा है, लेकिन फिर भी जब चलता है बिजली में पंखा चलना शुरू होता है तो क्या होता है कि आवाज़ करता है। किस तरह की आवाज़ वो मैं आपको चेक करवा देता हूँ। ये मैं इस तरह की आवाज़ आती है। तो क्या वजह है कि ये आवाज़ क्यों आ रही है? तो सबसे पहले जो है हम क्या करेंगे, इसके ये वाले नट्स होते हैं वो हम, बाकी तो पंखा मैंने खोला हुआ है, कभी उसकी भी वीडियो इंशाल्लाह बनाएंगे कि पंखे को कैसे खोलते हैं और कैसे जोड़ते हैं। तो हम ये 4 स्क्रू इसके खोल लेंगे। सिंपल तरीका है, जो नए भाई हैं जो अभी सीख रहे हैं या जो सीख चुके हैं लेकिन ज़्यादा उन पे एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए है ये वीडियो। तो जो है ये 4 स्क्रू खुल गए, उसके बाद आपने इसको ज़मीन पर इस तरह जो है आपने मारना है। देखिए अभी ये खुद ब खुद खुल गया। मैं आपको समझाता हूँ कि ये क्यों खुला। ये देखिए, ये ज़मीन पे मारने से जो है इसके जो है ये शॉक बाहर आ गई है। ये बेरिंग भी ठीक है और ये वाला बेरिंग भी ठीक है, लेकिन होता ये है कि देखिए ये इसके अंदर बिल्कुल लूज़ है। आप देख सकते हैं, ये देखिए बिल्कुल लूज़ है इसके अंदर। ये बेरिंग जो है इस शॉफ्ट के अंदर जो इसकी जगह बनी हुई है उसमें बिल्कुल लूज़ जा रहा है। ये ऐसे लूज़ नहीं जाना चाहिए, ये बिल्कुल इसमें गैप नहीं होना चाहिए। इसकी वजह से जब ये घूमता है तो इसमें ये आवाज़ आती है। तो ये रीज़न होती है। अब इसको हल करने का क्या तरीका है साहब, आपने जाना है जो है खरादिये के पास जाना है। खरादिया जो है इस पर वेल्ड करके भराई करेगा, उसके बाद वो इसके हिसाब से इसकी कटाई करेगा और उसके बाद जो है हम इस बेरिंग को इसके अंदर जो है फिट करेंगे। फिट बिल्कुल परफेक्ट फिट जब आ जाएगा तो उसके बाद जो है ये पंखा इस तरह की आवाज़ देना उम्मीद है कि बंद हो जाएगा। तो अब यह होगा कि ये शाफ्ट हम लेकर जाएंगे खरादिये के पास, वो इसको सेट करेगा। तो दोस्तों ये जो है खरादिया के पास से होके आ चुका है और ये आप देख सकते हैं ये टोटली नया है। इसको जो है वो सेट कर चुके हैं वो। अभी जो है ये पुराना बेरिंग जो है वो खुल चुका था, तो इसलिए नया बेरिंग मैंने जो है ये जो है मैं इसमें दोबारा डालूँगा। अभी आप चेक करें, ये इसमें लूज़ नहीं है, मतलब ये काफ़ी जो है ज़ोर से जो है ये डलेगा। जो है इसमें जो है ये आप देखिए बिल्कुल जो है इसमें फिट आना चाहिए, ये बाहर भी नहीं होना चाहिए और अंदर बिल्कुल इसलिए बिल्कुल परफेक्ट आना चाहिए ये। तो चलिए अब इसको हम बंद करते हैं।
चारों स्क्रू बिल्कुल टाइट हो गए हैं, बिल्कुल बराबर हो गया है ये नरम होना चाहिए जो है, इसके शाफ्ट नरम घूमनी चाहिए। अभी हम इसको चेक कर लेते हैं कि क्या वाकई ये ठीक हो चुका है या नहीं। ये देखिए बिल्कुल भी आवाज़ इसकी अब नहीं है। बिल्कुल खामोशी से जो है ये घूम रहा है। आपको भी आवाज़ नहीं आ रही होगी, ये घूम भी रहा है। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल आवाज़ इसकी ख़त्म हो चुकी है। तो ये तरीक़ाकार होता है इसकी आवाज़ ख़त्म करने का। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर और लाइक भी करें, ताकि जो है आने वाली तमाम वीडियोस जो है वो आप तक बर वक्त और बआसानी मिल सके।